स्टोरी टाइम एक दिन एक जादुई जंगल में एक बड़ा और ताकतवर भालू रहता था जिसका नाम बरहना ऊ था वो न सिर्फ जानदारों से बात करता था बल्कि दरख्तों पत्थरों और हुआ से भी बात करने की सलाहियत रखता था इसके साथ एक खास बात यह थी कि वो हर बात को गाने की शक्ल में बयान करता था एक दिन एक खूबसूरत और बहादुर शहजादा आहुन अपने बादशाहत के मसाइल को हल करने के लिए जंगल में आया इसने सुना था कि बरहना भालू के पास तमाम सवालों के जवाबात हैं लेकिन वो ये भी जानता था कि भालू बड़ा खतरनाक हो सकता है आहिन जंगल में चलते हुए बरहना को आवाज देते हुए बोला ए बरहना जादू के मालिक मेरे दिल में है एक सवाल बहुत छोटा मगर मुझे चाहिए तेरे पास जवाब हो जो सच का सच्चा बरहना ने अपनी धीमी आवाज में गाने के अंदाज में जवाब दिया शहज़ादे जवाब तेरी तकदीर में छुपा है दिल की सुन तो जो चाहे वो पालेगा फिर भी ध्यान रख हर सवाल का जवाब ध्यान से सुन क्योंकि हर जवाब में है छुपे राज शहजादा आहन ने भालू की बातों पर ध्यान दिया और फिर पूछा बरहना मेरा दिल अधूरा क्यों है मेरे लोगों की खुशी का राज कहाँ है बरहना ने सर हिलाया और फिर गया खुशी वो नहीं जो छुई जा सके खुशी वो है जो दिल के अंदर बसती है अगर तुम दिल से मोहब्बत करोगे तो तुम्हारी ज़मीन भी जन्नत बनेगी शहजादा आहन ने बरहना के अल्फ़ाज अपने दिल में समोए और वापस अपने महल की तरफ़ रवाना हो गया वो जानता था कि अब वो अपने लोगों के लिए सच्ची मोहब्बत और इंसाफ के साथ काम करेगा क्योंकि इसने जादुई भालू से सीखा था कि असल खुशी दिल से आती है न कि बाहर की चीज़ों से यूं शहजादा आहन ने अपने लोगों की ज़िंदगी बदल दी और बरहना भालू का राज हमेशा के लिए इसके दिल में महफूज रहा